बैठिए। बाद में बस इनका ये देखिए, आगे देखिए, बैठा के चला के। हाँ, कहाँ तकलीफ है आपकी? तो बैठ जाइए। बैठ के तकलीफ, घुटनों में दर्द है? ज्यादा दर्द है घुटनों में? कब से है? 2 साल हो गई। 2 साल हो गई। तो इलाज कराया आपने इसका? हाँ, कराया। कहाँ पर? मेडिकल में केसन लगवाई। अच्छा, इंजेक्शन भी लग चुके हैं आपने? 2 लगे। क्या ऑपरेशन वगैरह बोल रखा है? हाँ, बोला था कि इसकी ऑपरेशन होगा, तो हमने कहा है। अच्छा, घुटने का ऑपरेशन होगा। तो घुटने का ऑपरेशन कराया नहीं आपने? अब आपको घुटने के ऑपरेशन कराने की जरूरत नहीं है। तो आप यहाँ का धोला में रहती है ना? क्या नाम है आपका? सितारा। सितारा। ठीक, आप लेट जाइए। ठीक है, ये दोनों में बराबर ही है। हाँ, अच्छा, इसमें कहाँ है कम? इसमें बराबर है। चलो ठीक है, वो आ रहा है वो। अच्छा, 1 मिनट आप थोड़ी सी हल्की सी बर्दाश्त करना। ज्यादा लग रही है? बस थोड़ी सी बर्दाश्त करनी जरूरत है आपको। थोड़ी सी आपको तकलीफ आएगी। कर रहा है? थोड़ा धीरे थोड़ा बस अब आपको ऑपरेशन कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्या तकलीफ आ रही है? बस मोड़िए। मोड़ने की मैंने कर दी क्या? मोड़िए। बस अब नहीं आ रहा। बता रहा है? बस थोड़ा ज्यादा आएगा। बस
नहीं आ रहा था। बस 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 अल्लाह बस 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 ढीले छोड़ता हूँ, ढीले छोड़ा हूँ। 2 साल हो गए, 2 साल ऑपरेशन नहीं कराया आपने? अच्छा, ऑपरेशन नहीं कराया। और ये सीट पे बैठती है या सादा भी? सादा अच्छा। बस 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 सीधा करिए। बस थोड़ी सी बस जॉइंट को ढलना आपका। सही, आप सही। बस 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 जगह भी चलेंगे, अब तो घुटने चेक करेंगे, जब उसके बाद में मतलब ये उंगली होगी। नहीं उड़िए, चेक करिए अपने घुटने, उड़िए। चेक करिए घुटने। अब कम दर्द हुआ? चलिए एक बार और चल के देखिए। चलिए, अब चलिए। अब अच्छा लग रहा है घुटने को? अच्छा लग रहा है? अभी ऑपरेशन का भी दिन है। आ गया। अब आपको अच्छे लग रहे हैं घुटने अपने? हाँ, अच्छी लग अब ऑपरेशन कराने की जरूरत तो नहीं है तुम्हें? अब आप बताइए इससे अच्छे और कौन सा इलाज चाहते हैं? ट्रीटमेंट सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है दुनिया के अंदर, इससे अच्छा कोई ट्रीटमेंट नहीं है। किसी को घुटने कराने ऑपरेशन कराने की जरूरत नहीं है। कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा लेने की जरूरत नहीं है। इससे अच्छा कोई भी मतलब मतलब इलाज नहीं मिल सकता। और बिना दवा गोली के कोई जो किडनियां फेल करती हैं, दवा जो लीवर फेल करती हैं, उनसे छुटकारा। और आप ये थेरेपी द्वारा बिल्कुल फर्स्ट क्लास, और आप सारा काम करेंगे, घर का सब कुछ करेंगे। शुक्रिया।